हलो फ्रेंज बेलकम टू माई चैनल आज हम बनाएंगे तिल और मावा के बहुती स्वादिश्ट लड़ू इन्हें बनाना बहुत आसान है तो चलिए देख लेते हैं कि मैंने इन्हें कैसे बनाया है इसके लिए मैंने ये मावा लिया है एक कटोरी बूरा लिया है और इसी कटोरी में मैंने तिल लिये हैं और ये मैंने तीन से चार इलायची को कूट कर इसका पावडर बना लिया है अब हम तिल रोस्ट करेंगे पैन को गरम करने रख दिया है अब हम इसी में तिल डालेंगे और इन्हें रोस्ट करेंगे हलका हलका सा इन्हें रोस्ट करेंगे इन्हें लगातार हम इसी तरह से चलाते रहेंगे तिल को रोस्ट करने के लिए low to medium flame रखेंगे हाई flame पर हमें रोस्ट नहीं करेंगे तो देखिए हमारे तिल का color change हो गया है इससे ज़्यादा हमें रोस्ट नहीं करेंगे सेम पैन में हम मावा गरम करेंगे तो मावा मैंने पहले से बना कर रखा था तो ये फ्रिज में रखने से ये ठंडा हो गया है तो अब हम इसे गरम कर लेंगे इसे लगातार चलाते रहेंगे तो ये बहुत जल्दी से melt हो जाएगा अगर मावा पहले से बना कर रखा है तो उसे melt करना बहुत ज़रूरी है तो देखिए हमारा मावा अच्छे से melt हो गया है अब हम मावा को नीचे उतार लेंगे गैस बंद कर देंगे तो हमने तिल रोष्ट करके रखे थे उन्हें मिक्सी जार में डाल कर उनका पाउडर बनाएंगे तो देखिए हमने तिल का एक बहुत बढ़िया पाउडर बना लिया है अब हम इसे मावा में मिलाएंगे और इसके साथ ही हम इसमें बूरा डालेंगे आप चाहें तो इसमें चीनी पीस कर डाल सकते हैं मैंने इसमें बूरा डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से mix करेंगे हमने जो इलाइची को कूट कर रखा था उसे भी हम इसी के साथ mix कर लेंगे इन्हें मेंने अच्छे से mix कर लिया है अब हम इनके लड्डू बनाएंगे लड्डू का साथ आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं तो देखिए लड्डू कितने बढ़िया बन रहे हैं सर्दियों के लिए ये बहुती खास मिठाई है इसे एक बार आपको जरूर ट्राई करना चाहिए ये बहुती टेस्टी बनते हैं अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो आप इन्हें एक बार जरूर बनाए अगर आपको मेरे लड्डू की रेस्पी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस कर ले जिससे मेरी आने वाली हर नई रेस्पी का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलेगा तो देखिए हमारे लड्डू बनकर तयार है तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए राधे राधे